हिंदू राष्ट्र बनाने की बात चल रही है। मोदी जी चोर है कि नहीं है? कंट्रोल। क्या कह रहे हैं आप? मोदी जी चोर हैं? प्रूफ है सर आपके पास कोई कि मोदी जी चोर हैं? बता रहे हैं, सच बता रहे हैं। ये चुप है। अरे अखिलेश यादव फूल पे बोले। तू तो गया बेटे। और ये 18 साल की उम्र हुई है। कितने साल के बाद? 18 साल के 10 साल के हो गए जब, ठीक है ना, घुटनों के बल चलते या फिर पैर खड़े होकर चलते रहोगे। क्या जानते हो देश के बारे में? पढ़ने को एक अक्षर नहीं है तो आप कहोगे मुझे डिग्री नहीं मिली, मुझे ये पढ़ाई नहीं। कौन सी क्लास में हो आप? 18 साल कौन सी क्लास में हो? 12। कुछ न कुछ तो गड़बड़ जरूर है। कौन से स्ट्रीम से थे आप? कौन सी स्ट्रीम से थे? स्ट्रीम समझते हैं? स्वामी विवेकानंद। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।